Jeśli się mogę dać, Krishna, wolałam się do nas i do nas. এবং সতীবৃন্দ সবদিন পরি প্রভাতে আমরা শ্রীমদ ভাগবত চর্চা হবে। সমস্ত হয়ত এই প্রসঙ্গ বিষয়ে জানিথিলে, সাম্ব বিবাহ কথা অল্পে কহতে সমস্তে আমি শুনছি এবং আর নিষ্কর্ষ করবি জানিছে, তথাপি শুনিবার ইচ্ছা প্রতিদিন রয়েছে। এ স্বভাব সিদ্ধ কথা যে ভাগবত ধর্ম বা ভাগবত শিব ভাগবতম শ্রবণর মাহাত্ম্য, যে মানে বুঝিছন্তি প্রতিদিন তা পাঠ করিবারে ভগবান বিষয়ে বারম্বার জানিবার ভারি ইচ্ছা। ভাগবতমে বর্ণনা আছে, মূষা গৃহস্থা হি অসতি হি অসত কথা ন কথ্যতি যদি ভগবান অবক্ষয় তদৈব সত্যম তবু হৈব মঙ্গলম তদৈব পুণ্যম ভগবত মূলোদয়ম তদৈব রম্যম রুচিরম নবম নবম তদৈব স্বস্বন মনসো বহুশ্চবম তদৈব শোকা নব শোষণ গুণা যদুত্তম শ্লোক যশো। সেই কথাটা মিছ কথা, যে কথা কি ভগবান বিষয় কথা নহ। আমি জগতরে রহিলা বেলে সব জাগতিক কথা প্রতি ভারি আকর্ষিত, তেমন আমি সাম্পাহ কথা বহু বহু বিদ্বান পণ্ডিত মানুষ আমি শুনে সারিছে। মু বা এই সংস্কৃত বিষয়ে মো বিশেষ জ্ঞান নাই, কারণ সংস্কৃত পাঠ পড়ো এতে পড়ি নিও পাঠ, কিন্তু সংস্কৃত কহবার ভারি ইচ্ছা, পড়ি পারি বলে দুঃখ এবং সৌভাগ্যবশত সেটা প্রভুপাদঙ্কর এই ইসকনর জনে সদস্য ভাবি জনে ডিপুটি ভাবি চেষ্টা করছি এবং শিখিবার চেষ্টা করছি। দেবা এই প্রসঙ্গে যে 22 শ্লোক ইয়া পূর্বে চর্চিত হয়েছে, ইয়া বিষয়ে মু সম্যক সম্যক শুনেছিলে মধ্য আকু মু প্রতিটি কথাকে ভাল ভাবে জানিবার চেষ্টা করছি। আজি 23-24 দুইটা শ্লোক হয়েছে, 23-24 এবং আকু সম্যক ভাবে মো বর্ণনা করছি। আমি পূর্বা প্রসঙ্গত গলে কথাটা সুন্দর হব, আদি শ্লোক আমি পরিষ্কার ভাবে বুঝিপার। এ বীর্য শৌর্য গৌরবদ্ধ আত্মশক্তি সমবচ গৌরব বড়দেব নিঃসন্মে উচু প্রকোপিতা, ইয়ে বর্তমানে সাম্বঙ্গ কথা দেখিলে ইয়ে বাপ সে বেটা জাদা হে কৃষ্ণঙ্কর পুয় জাম্বতীঙ্কর পুয় ইয়ে এবং বাপা কোন করুছিলে ভগবান কৃষ্ণ ভক্তরা আত্ম শুনিতে যাচ্ছিলে রুক্মিণী দূরে ডাকিলে কেবে ভগবানকে দেখি নথিলে বিবাহ পূর্বে ভগবান কথা বারবার শুনিথিলে, কিন্তু তাঙ্কর ভগবান প্রতি স্বভাবসিদ্ধ ভাবরে আকর্ষণ থিলা। সুত্বা গুণান ভুবন সুন্দর শুনতান্তে নির্বিশ্য কর্ণ বিবরী হরতু অঙ্গ তাপ রূপং দৃশাং দৃশিমতং অখিলার্থ লাভং তুজ্যাচ্যুত বিশতি চিত্তম অপত্রপন্নি কাত্বা মুকুন্দ মহতি কুলশীল রূপ বিদ্যাবয়ূত বীণ ধাম ভিরাম তুল্যং ধারাবতী কুলবতী অপনীত কন্যা কালে নৃসিংহ নরলোক মনোভিরাম যস্যাঘ্রি পঙ্কজরজঃ স্বপনং মহান্তো বাঞ্ছন্তি উমাপতি আত্মতম অপহতে জহি রঙ্গুজাখ্য নলভয়ে ভবৎপ্রসাদাত জয়াম সুব্রত কুশান শত জন্মভীষা। যে কিনলে পাক রাণী 16108 রাণী ভিতরে মেন না ভগবান নিকটে সমর্পিত হলে তার কোন ফল মিলে? রুক্মিণী তার প্রকৃষ্ট উদাহরণ, ভগবান গুণ শুনিলে রূপ শুনিলে
काक्वा मुकुंदम होति कुळ शीघ्र आपणकर विद्या आपणकर कुळ एवं आपणकर जो प्रकार शौच बीज अछि सेति भी बहुत बड़ा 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 कुळ झिया माने आपणको खोजुथिबे मु त सामान्य मु त आपणको पते आपण देखिनांति मु आपणको देखि किंतु मोर काहे के निर्लज चितटा आपण का पड़ जाछि जे इपु विशेष होया हर्षेस बेगो सुराइबे तो इंग्लिश रे प्रभाव अछि समस्त जदि इच्छा करनते सब कथा हे जानता सेई कथा द्रौपदी को भाग्य रे जुटिला ने यज्ञ रे उठला बेले कृष्ण कृष्ण शब्द उच्चारण उठला मनि माने कृष्ण कृष्ण शब्द उच्चारण करतिले स्वभाव सिद्ध भाव रे जेते बेले जौवन पाए जेती ता मन रे जो पुरुष प्रथम आसे ता कथा से भावंती एवं भगवान का नाम उच्चारण होची जने पुरुष नाम उच्चारण होची जते बेले सत प्रवृत्त भाव रे कृष्णा चिंता करतले जे भगवान कृष्ण मोर पति होंते कि से दिन द्रौपदी ने देखबा को जाय छथि भगवान कृष्ण ओ जते कृष्ण आसी छथि द्रौपदी निज को सजे उचो दर्पण आगर विभिन्न प्रकार श्रृंगार कर छथि निज भाबु छथि होइत मते देखले भगवान प्रसन्न करिबे एवं यह भाव भाव कृष्ण ही प्रवेश कले जे मोर जीवार नेमि होची मु टिके कृष्णा को जाई देखा करी आसे एवं से प्रकोष्ठ रे पशिला मात्रे भगवान कृष्ण देवी द्रौपदी के कहले कृष्णा मोर प्रणाम प्रणाम कर मनटा दुख हे वाला जहां को स्वामी उपर भावे हो चेतना करतली से मोर पति हे पा मते प्रणाम करूछन तो भगवान कथा जानी बुद्ध बुझी क्या बुझले व्यस्त गोना मोरी भड़ी सुंदर मोरी भड़ी सब गुण रे जे परिपूर्ण से भी जने बर तते तमको मिलिबे तमर सिना मु पति हे पालिनि किंतु तमे मोर प्रिय सखी एवं मु तुमर प्रिय सखा ये थिला द्रौपदी कथा किंतु रूपिणी को भावना जस्याग्नि पंकज रज स्वपन महांतु जहांकर पंकज रज को पादर धूरी को पाइबा पाई ब्रह्मा शिव आदि चिंता करछथि सेमितिया पदरज पांति की एवं जोटा सिंहर भाग सेटा बिलुआ नब कि ए जो शिशुपाल मते भाव बरम जजा अमसुम व्रत कुशाम सत जन्म विस्यात सह सह जन्म पर्यंत पछे मु मरिबि बंचवी मरी बंचवी किंतु आपन को पाइबा जाए मु एमति अपेक्षा करे मु आ कोनस प्रकार खाद्य ग्रहण करे ए प्रकार एकाग्रता जको भगवान मुक्ति नै छै किंतु ए क्षेत्र रे तांको को शांब कोन कर चल चली छि स्वयंवर सभा लक्ष्मणा दुर्योधन को झिय लक्ष्मणा को स्वयंवर सभा चली छि तापर जबरदस्ती जाई झिय को उठे आनी ये पंडित घर पु मांकड़ मारे दोष ना आज मारे दोष ये भगवान अंशता तेणु भगवान पुत्र ये आने जबरदस्ती झील को आने कौरव मान जा पूरा सिंह भाया चाहिए युद्ध करापर प्रसंग मुझे कविता आकार लिखा चेष्टा कर लिखी भूमि खाई पाए कि प्रथम आलोचना रु मु लेखिबाक चेष्टा करिछि श्री कृष्णक अष्ट पाटराणी हिले रुक्मी सत्यभामा मात्रा जांबवती नग्न जीवी ओ कालिंदी मित्र बिंदा आउ भद्रा जांबवती दश जांबपति पुत्र शांब सुमित्र पुरजित सतजित दाविड चित्र केतु बसुमान क्रतु विजय सहस्रजित जांबवती दशटी पुत्र किए किए ना शांब सुमित्र पुरजित सतजित द्राविड चित्रकेतु बसुमान क्रतु विजय सहस्रजीत तेणु जांबवती दश पुत्र शांब सुमित्र पुरजित सतजित द्राविड चित्रकेतु बसुमान क्रतु विजय सहस्रजित श्री शुक कहिले राजा परीक्षिते विवाह श्री शांबंकर राजा शुक्र राजा परीक्षित को
सुखदेव गोस्वामी कहते सार्वजनकर विवाह चरित कथा दुर्योधन कन्या नामटी लक्ष्मणा तार थिला स्वयंवर ये स्वयंवर होता लक्ष्मण स्वयंवर होता से सभारु सांब सर्वसमक्ष लक्ष्मण कले हरण इच्छा विरुद्ध लेछि कन्या को क्रोध हेले कुरुगण ये हस्तिनापुर कटक कथा जो कि राजा अच्छा कि धृतराष्ट्र एवं दुर्योधन दुशासन भाई सहे भाई कर्ण विराट विराट योद्धा अच्छा भीष्म अश्वत्थमा तांकर पटर समस्ते कौरवगण से समस्ते आस्ते आस्ते से धीम उठाए ये महाभारत युद्ध हवार धीम उठाए से इंद्रप्रस्थ में था पांडव मान पांडव मान था तो से सभारु सांब सर्वसमक्ष लक्ष्मण कले हरण इच्छा विरुद्ध नहीं कन्या को क्रोध हेले गुरुगण अशिष्ट सांब को बंदी करने को गुरुगण चिंता कले वृष्णी गणजंदी आसंती सेठा को दर्प चूर्णी भी भावे जे जहाँ करमें बंदी करके आने जदि से वृष्णी गण आसती वृष्णी वंशर प्रदीप होती कृष्ण राजा कुलशेखर बढ़िया सुंदर भाव रखते श्रीवल्लभेती वरदेती दया परेती भक्त प्रियेती भवलुंठन को भी देती नाथेती नागशयनेती जगन्निवासेती आलिपिनं प्रतिदिनं कुरुमां मुकुन्दं जयतु जयतु देवो देवकीनं नमो अयम् जयतु जयतु कृष्णो वृष्णिवंश प्रदीपः जयतु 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 मेघ श्यामलः कोमलाङ्गो जयतु जयतु पृथ्वी धारणाश मुकुन्दः राजा क्रोश लिखिले जयतु जयतु कृष्ण वृष्णिवंश प्रदीप भगवान कहते वृष्णिवंश ये हूँ वृष्णिवंश से कहे वृष्णिवंश की बेस उज्जवलित बेस गर्व कर कृष्ण से ही वृष्णिवंश अच्छा आज तार सुजोग अच्छी आम बंदी करवा वृष्णिवंशर गर्व को चूर्ण करवा कुरुवंश श्रेष्ठ कर्ण शल भूरी यज्ञ केतु दुर्योधन जात्रा कले सर्वे सामुक निकटे करिबा को आक्रमण एवं एमाने समस्ते तांकर कौरव गण तांकर परिपाटी धरी जाई सामुक निकटे पहुंची गले महारथी सांब देखी गुरुगणे करिले धनुग्रहण युद्धे सिंह सम प्रस्तुत होई से स्थिर हेले हेले से दंडायमान जेतेबेले ए गुरुगण को देखी भयभीत जानते बहुत आश्चर्य सामंत सिंह भाया देखले ये सिंह जिते छोट छोट जंतु आक्रमण करने को आसती देखिक सिंह कौन डरे अरे बड़ जाए से सिंह को सिंह जमी भावुला लेखाई श्लोक से लिखाई जे सिंह सम सांब ठियाले युद्ध करने को प्रस्तुत हो गले कर्ण क्रुद्ध हुई चित्कार कहले छिड़ा हुआ युद्ध कर सांबंक सम्मुखे आसी छिड़ा हुई छाड़ी त्रुणी सर कर्ण कहले अरे दुर्भुत तू छिड़ा युद्ध कर पड़े एम या कहीकि सम्मुखे आसिक त्रुणी सर मारे सिंहटी जेमंत सही पारे ना क्षुद्र प्राणी आक्रमण से प्रकार सही पारे सांब से जगुबंधन ये जेहतु जगुबंधन ये कहे ये गुड़ा कौन युद्ध करियम गोटे योद्धा को योद्धा आ गए योद्धा युद्ध कले ठीक सत्य काल कथा ये द्वापर युगर कथा से लोक सत बोली कि मानु सुरम्य धनुरे सर विद्ध कले कर्ण मिशी छ जणे रथी रथ अश्व भूपतीत सांबंक तीर बाणे किंतु ये छह रथे का ठिया एम सांब धनुरे सर लगे
ଏବଂ ଛଅ ଜଣକୁ ରଥ ରଥୀ ଅଶ୍ୱ ସବୁ ଏକାଥରେ ତଳେ ଛିଆ ହେଲେ ଭୂପତି ନେଲେ ସାମ୍ବତୀଙ୍କ ତୀର ସାମ୍ବଙ୍କ ତୀରର ବାଣୀ ଶତ୍ରୁପକ୍ଷ ଯୋଦ୍ଧା ପ୍ରଶଂସା କରିଲେ ସାମ୍ବଙ୍କର ଶୌର୍ଯ୍ୟ ଦେଖି ବାସ୍ତବିକ ଅନେକ ସମୟରେ ଲୋକ ହାରିଲେ ବି ଏଇ ଶତ୍ରୁର ବଳକୁ ଦେଖିଲେ ଭାରି ବେଳେବେଳେ ପ୍ରଶଂସା କରିବାକୁ ଇଚ୍ଛା ହୁଏ ଆରେ ଭଲ ଭଲ ଟ୍ରିକ୍ ସବୁ ଶିଖିଛି ଆମେ ଯେତେବେଳେ ଭାଗବତ କଥା ଶୁଣୁଛେ ସବୁଜ ଶୁଣିବାକୁ ଇଚ୍ଛା ହୁଏ ମହାରାଜମାନେ ଆସନ୍ତି ଏବଂ ବିଭିନ୍ନ ବିଭିନ୍ନ କଥାକୁ କେତେ ସୁନ୍ଦର ଭାବରେ ପରିଚିତା କରନ୍ତି ତାକୁ କେମିତି ପରିବେଷଣ କରନ୍ତି ତାକୁ ଦେଖିବା କଥା କାରଣ ସେ ଏକା ଶ୍ଳୋକ ଆମେ କହିଲେ ଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ଆଉ ଜଣେ କହିଲେ ଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ମହାରାଜ କହିଲେ ଅଲଗା ତାକୁ କୋଉ ଭାବରେ ଶୁଣନ୍ତି ସେଥିପାଇଁ ଶିଷ୍ୟମାନେ ପ୍ରତିଟି ମୁହୂର୍ତ୍ତ ମୂଲ୍ୟବାନ ଯିଏ ଯେତେ ଜଡ଼ିତ ରହିଛି ସେଥିରେ ସିଏ ଆନନ୍ଦ ଉପଭୋଗ କରୁଛନ୍ତି ପ୍ରଭୁମାନେ ଅଛନ୍ତି ସେମାନେ ପ୍ରକୃତିରେ ଭାଗ୍ୟବାନ ତାଙ୍କ ଜନ୍ମ ସାର୍ଥକ ଆମେ ସବୁ ଦୁର୍ଭାଗ୍ୟ ଶତ୍ରୁପକ୍ଷ ଯୋଦ୍ଧା ପ୍ରଶଂସା କରିଲେ ସାମ୍ବଙ୍କର ଶୌର୍ଯ୍ୟ ଦେଖି ଚାରି ଜଣ ମିଶି ଆକ୍ରମଣ କଲେ ଚାରି ଅସ୍ତ୍ର ଲକ୍ଷ୍ୟ ରଖି ପ୍ରଶଂସା ତ କଲେ କିନ୍ତୁ ଜାଣିଛନ୍ତି ଯେ ଆକୁ ସିଙ୍ଗି ସିଙ୍ଗି ପାରିଲେ ହବନି ଯେମିତି ଅଭିମନ୍ୟୁ କଥା ହେଲା ବାପା ଯାଇଛନ୍ତି ଜାଣି ଜାଣି ଭଗବାନ ନେଇଯାଇଛନ୍ତି କାରଣ ଭଗବାନଙ୍କର ଇଚ୍ଛା ଯାହା ସେ ଡାଇରେକ୍ଟର ସେ ଚିନ୍ତା କରିବେ ସେୟା କରିବେ ଅଭିମନ୍ୟୁଙ୍କୁ ସେଦିନ ବଧ କରିବାର ଥିଲା ଏବଂ ବେଶୀ ଉତ୍ତପ୍ତ କରିବାକୁ ଚାହୁଁଥିଲେ ଅର୍ଜୁନ ଯେ ଆକ୍ଚୁଆଲି ତୁ ଜାଣ ଏବଂ ଗୋଟି ଗୋଟି କରି ଯୋଦ୍ଧା ଅତିକ୍ରମ କରିଗଲେ ଏ ବିଭକୁ ଭେଦ କରିବାର କଥା ସେ ଶିଖି ଶୁଣିଥିଲେ ମା ପେଟରେ ଥାଇକି ଯେତେବେଳେ ବାପା କହୁଥିଲେ ଇଏ ଶୁଣୁଥିଲେ ମା ପେଟରେ ଥାଇକି କିନ୍ତୁ ଯେତେବେଳେ ଫେରିବା ବାଟଟା କହିଲେ ସେତେବେଳେ ମା ସେଇ କଲେ ଯାହାଫଳରେ ଆଉ ଶୁଣିପାରିଲେ ନାହିଁ ଯାହା ହଉ ପଶିଯାଇଛନ୍ତି ସିନା ଭୀମଦେବ ସେତେବେଳେ କହିଥିଲେ ଭୀମସେନ କହିଲେ ତୁ ପଶିଯା ଆଣିବା ବାଟ ମୁଁ ମୋତେ ପଶିବାଟା ଆସିନି କିନ୍ତୁ ମୁଁ ତତେ ଆଣିନି ଯେତେବେଳେ ଗୋଟି ଗୋଟି କରି ସୈନ୍ୟ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ସେ ନିହତ କଲେ ସେତେବେଳେ ଚିତ୍କାର କଲେ ଭୀମସେନ ଆଉଙ୍କର ଗତି ନାହିଁ ସେ ବି ଜୟଦ୍ରଥରେ ବର ମାଗିଥିଲେ ମୁଁ ଦିନଟେ ଭୀମକୁ ପରାସ୍ତ କରିବି ଏବଂ ସେଇଦିନ ଥିଲା ଅଭିମନ୍ୟୁଙ୍କ ପାଇଁ ଦୁର୍ଭାଗ୍ୟର ଦିନ ସେଥିପାଇଁ ନା ଭୀମ ପଶିପାରିଲେ ନା ଅଭିମନ୍ୟୁ ବଞ୍ଚିପାରିଲେ ଯେଉଁଠି ଭଗବାନଙ୍କର ନିଜ ଭଣଜା ତାଙ୍କର ଏ ଅବସ୍ଥା ଆଉ ଆମେ ବା କ'ଣ କହିବା ଆମ କଥା ତେଣୁ ସବୁ ସୈନ୍ୟ ସାମନ୍ତ ମିଶିଗଲେ ଏବଂ ସାମ୍ବଙ୍କ ନିକଟକୁ ସାମ୍ବଙ୍କ ଉପରକୁ ସ୍ୱର ନିକ୍ଷେପ କଲେ ଚାରି ଜଣ ମିଶି ଆକ୍ରମଣ କଲେ ଚାରି ଅଶ୍ୱ ଲକ୍ଷ୍ୟ ରଖି ଅଶ୍ୱ ପଡ଼ିଗଲେ ସାରଥୀ ମରିଲେ ସାମ୍ପଧନୁ ହେଲା ଭଗନ ବହୁ କଷ୍ଟ କରି ସାମ୍ବଙ୍କୁ ବାନ୍ଧିଲେ ସର୍ବେ ହୋଇ ଏକ ସମ୍ବ ସମସ୍ତେ ମିଶିଗଲେ ଏବଂ ତାଙ୍କର ଅଶ୍ୱ ପଡ଼ିଗଲେ ସାରଥୀ ବି ସାମ୍ବଙ୍କର ମରିଗଲେ ସାମ୍ବଙ୍କର ଧନୁ ବି ଭଙ୍ଗ ହେଇଗଲେ ଯେହେତୁ ଚାରିଜଣ ମିଶି ଜଣଙ୍କୁ ଆକ୍ରମଣ କରିଛନ୍ତି ବହୁ କଷ୍ଟ କରି ସାମ୍ବଙ୍କୁ ବାନ୍ଧିଲେ ସର୍ବେ ହୋଇ ଏକ ସମ୍ବ ସାମ୍ବ ଲକ୍ଷ୍ମଣଙ୍କୁ ନେଲେ ହସ୍ତିନାଙ୍କୁ ହୋଇଲେ ସାମ୍ବ ବନ୍ଧନ ଦେବଶ୍ରୀ ନାରଦ ଖବର କରିଲେ ଜାଣିଲେ ଯାହା ଇଏ କଥା ଏଠି ହେଇଗଲା କିନ୍ତୁ ନା ଦେବଶ୍ରୀ ନାରଦଙ୍କୁ ସବୁ କଥା ଜଣା ଇଏ ସବୁ ନାଟ ଆଜି ସବୁ ଇଏ ରଙ୍ଗ ରହସ୍ୟ ଦେଖିବାକୁ ତାଙ୍କର ଭାରି ଇଚ୍ଛା ଭଗବାନଙ୍କର ଲୀଳା ତେଣୁ ଇଏ ଯାଇକି ଯାଦବମାନଙ୍କୁ କହିଦେଲେ ଦେବଶ୍ରୀ ନାରଦ ଖବର କରିଲେ ଜାଣିଲେ ଯାଦବ କ୍ରୁଦ୍ଧ ଉଗ୍ରେଶ୍ୱର ଯୁଦ୍ଧ କରିବାକୁ ଯାଦବ ଜଣେ କହିଲେ ସେତେବେଳେ ଉଗ୍ରେଶ୍ୱର ଥାଇଥାନ୍ତି ରାଜା ଅର୍ଥାତ୍ ଭଗବାନ ସେତେବେଳେ ବୃନ୍ଦାବନ ଆସିକି ମଥୁରାରେ ଥାନ୍ତି ଏ ଉଗ୍ରେଶ୍ୱର ରାଜା ଥାନ୍ତି ଉଗ୍ରେଶ୍ୱର କହିଲେ ହଁ ଏତେ ସାହସ ମୋ ପିଲାଙ୍କୁ ବନ୍ଦୀ କରିଦେଲେ ଯୁଦ୍ଧ କରିବା କିନ୍ତୁ ସମାହରେ ଆଧାର ଟିକେ ବଳରାମଙ୍କର ଦୁର୍ଯ୍ୟୋଧନ ସାଙ୍ଗରେ ଏ ଗଦା ଯୁଦ୍ଧ କଲାବେଳେ ଆଙ୍କର ଭଲ ଯୋଡ଼ିଥାଏ ଏ ଶିଖାଶିଖି ହେଇଥାନ୍ତି ଜାଣିଛି ପ୍ରଭୁ ବଳରାମ ଜାଣିଛନ୍ତି ଦୁର୍ଯ୍ୟୋଧନ ଅନ୍ତତଃ ମୋ ଉପରକୁ ହାତ ଉଠେଇବେ ନା ଆଉ କିଏ କ'ଣ କରିଥାଏ ଦୁର୍ଯ୍ୟୋଧନ ସେଠି ଅଛି କିଛି ଅସୁବିଧା ନାହିଁ ପ୍ରଭୁ ବଳରାମ ଯୁଦ୍ଧର ବିରତ ହେବାକୁ ନିର୍ଦ୍ଦେଶ ଦେବେ ନା ଏ ଯୁଦ୍ଧ କର ନା ଆମେ ଦୁଇଟା ବଂଶ
ये युद्ध कले बहुत क्षति हो एवं कुरु वृष्णि वंश युद्ध कले ना सभी को कले बारण ब्राह्मण गण को आउ वरिष्ठ को कले से समागम जिते वरिष्ठ जादव गण थे एवं ब्राह्मण गण थे समस्त को समागम कले एवं समस्त को नहीं हस्तिनाक गले सूर्य समरथ साथी ग्रह मंडल रे सदेवा सविता रही अच्छा विराज ये ग्रह मंडल भितर जमी सूर्य सुंदर देखा जाए जादव गण श्रेष्ठ जादव गण और ब्राह्मण गण मेड़े बलराम प्रभु बलराम जाऊँ हस्तिनाक बाहर उद्यान प्रभु अवस्थान कले धृतराष्ट्र मन जाना को उद्धव प्रेरणा कले पूरा राज्य भितर प्रवेश न कर बाहर उद्यान निजे अवस्थान कले धृतराष्ट्र कौन मनोवृत्ति जानवा पठे उद्धव को पठे जाओ उद्धव बुझे स्नाक कर मतगति कौन पिला तो बाधि आम जानले सीना कौन कर हटात कर आक्रमण कहीं कर प्रभु बलराम आगमन बार्ता सभी को जनईदे शुणिले बार्ता खुशी हेले सर्वे उद्धव अर्चना जेतु उद्धव वयोज्येष्ठ एवं समस्तिंकर पूजनीय सेतु से अवमानना करना उद्धव को अर्चना वंदन करिछन्ते बार्ता खुशी हेले सर्वे उद्धव अर्चना कले बलराम दर्शन आशार उद्यान पहुंचले आरे खुशी हेले जाह बलराम आसी कथार कौन गोटे निष्कर्ष बाहर एवं चिंता करी से उद्यान पहुंच गले बलराम को देखले एवं बलराम को से अर्चना करिले अर्घ्य गाभिदान कले एवं समस्ते भगवान को पूजन कले अर्घ्य अर्घ्य देले गाभिदान कले जाहु आप अतिथि भगवान को जे जानते सब भूमिष्ट प्रणाम कले भगवान बलराम को जो मैंने सब हस्तिनापुरवासी जो सन्न सामंत जानते से समस्ते भूमिष्ट प्रणाम कले कुशल जिज्ञासा करिले उभय स्वास्थ्य कथा प्रश्न कले संभाषण पर प्रभु बलराम गुरु बड़ को कहे जाओ देखा साक्षात आपति अच्छा भल मंद हसखुशी कथबार्ता है एवं आपण स्वास्थ्य अवस्था कमी अच्छी समस्ते पचरा पचरी दीटा बड़ बड़ राज्य वृष्णि वंश ये हूँ कुरु वंश दीटा वंशर गोटे सम्मिलित स्थल तेणु समस्त के भल भल कथा है ते कथा पूर्ण छत्री प्रभु बलराम राजा उग्रेशन बलराम कहते राजा उग्रेशन निर्देश रही सुना मन स्थिर कर भगवान बलराम कहले सब कथा तो है आप जो मेन प्रसंग है जो आप को बंदी कर निष्कर्ष शुणु राजा उग्रेशन निर्देश रही सुना मन स्थिर कर धर्म द्रोह कर सांब को रखीच सही मु मित्र पर धर्म को द्रोह करी तमें मैंने साम को बंदी कर पुहती आनी कि असुविधा ना कि तुम चार जन पांच जन मिसिक मो पु मार तेनाली तुम धर्म द्रोह कर मुझे सही कहीं मोर बल अच्छे युद्ध करवा मित्र भाविक रही एक बलदेव कह बलदेव सौर्य वीर्य तेज कथा सुनिले कौरव गण होइले आश्चर्य कहिले काल की गति कला उल्लंघन अरे बाबा भाई ये कौन ये बलराम का कथा सुनिक ये भाविले सत्य कौन ये कड़ी काल हो गला कि आम आसिक पूजा टिके करदेलु टेकी टुका देलु बोली भाभी देने बड़ी विराट हो गला ना कौन ये हस्तिनापुर जो बड़ अच्छी ये वृष्णि गण तक कौन करेंगे जादव गण कौन करेंगे आम भी अवस्था से आत भगवान को डाकुचे आम कथ पूर्ण न हो भगवान हो मोर तो गोटे पुओ से चल लाभटा भगवान कहीं कल बाबा तमें किए तमें सब आत्मराष्ट्र आक्टिंग कर तुम्हारे रोल एटी शेष कहार रोल के शेष हम जी डायरेक्टर से चिंता करमें भाविले कौन टा हम
आम चिंता कर सांग एम कहीं कले भगवान लीला भगवान लीला कर बड़देव शौर्य वीर्ज बड़ देखा उपस्थापन करने ये गोटे लीला से कराई सुपर्णेखा आसिक रामचंद्र को कहला मुझको बहुत करने को चाहिए भूल कथा कह अरे जी सर्वा सुंदर पुरुष की गोटे नारी देखने स्वाभाविक आकर्षित हुए आप तो कही पार ना आम भूक मोर स्त्री अच्छी तमें जाओ छाड़ चल जाओ ना बाबू नाक श्री राम योग्य जोसा को विहर कान न कर आलिंगन को बाबू रे मोर गोटे चिठी लिखि दौर मुझे तो बहित मो भाई जो से कड़े अच्छी सी बहित जानना चिठीटा दे सी चिठी अर्थ बुझे नाक उपरे काट नाक काटव सब नाटक बाहर आम चिंता कर भगवान ठीक कले ना ये तो लीला आम कौन कह लीला लीला बेला आस आश्चर्य उखाने तो बाहर ना तेणु ये हूँ कथा दुर्योधन जो युद्ध अब्याहत पूर्व भगवान लास्ट को गले कह आज जी कहले कि आस पांचटा कड़ा मागे यहाँ शेष रिक्वेस्ट दुर्योधन को बुझे समस्त बुझे देख से मोर भाई आकचुअली राज्य अधा भाग हवा कथा जहाँ तो हिच कथा आम युद्धटा को एड़ेगा पांचटा कड़ा दिए पांच भाई पांचटा कड़ा रही एति की मगुच आउ कि भगवान बहुत सुंदर भाव बुझे से पक्ष दुर्योधन पक्ष नव बोली दुर्योधन सिंह बढ़िया बढ़िया सजेई रास्ता घाट पर सजेई भगवान आसुचार खाली पक्ष न बोली आ खाया पीवा बढ़िया खीरी पूरी कर बढ़िया सजे जो भगवान खुशी मुझे सपोर्ट कर कथा कह भगवान कह विपक्ष सपक्ष विपक्ष क्या कि भाई मान से घर गोटे गोटे पुओ धृतराष्ट्र पंडु ये दी भाई पंडु पिला माने माने 50% शेयर हवा कथा किसी ना ना छाड़ पांचटा पढ़ा दि फुटाणी का दुर्योधन कहला बिना युद्ध न देवी मुझे मेदी सूची मुन देवी एवं जेहेतु भगवान टीके सपक्ष नहीं कथा कहले से चली जाऊे कहले आज आम भाई प्रसाद ना मुझे विदुर को घर प्रभाव विदुर बात घर प्रसाद प्रसाद साहब कह एक कथा कह राग चुनिगला बांध से गौर पिला भितर रागटा अच्छे आम समस्त अच्छे दुर्योधन बुद्धि आम समस्त अच्छे आम स्वार्थ में टिके बाधा कह के वैष्णव होता के आसाद होता भितर कौन कह मत कहला भारी देखे वैष्णव कौ वैष्णव हुए ये कौन जानी ना दीप देखिए कहीदेला सांगे सांगे आम भितर बाहर कौन तुम घर बाबू एम कथा कर पंडित कौ आम को सही हो ठीक से दुर्योधन कर दुर्योधन आम दुर्योधन को स्कैंडलाइज करते भी स्कैंडलाइज आम प्रति मुहूर्त स्कैंडलाइज हवा कथा क्या भगवान आसूचे आम स्वार्थ पर आम खुशी हवा भगवान खुशी पर किए अच्छे मूल कथाटा ईश्वर ये गौड़ वैष्णव धारा से बहुपा पूरा बुझे सबुटी कथा सबुटी कथा कृष्ण प्रीत्यार्थ कर जे जे दशा भोगी आमी आमा के ना छाड़ स्वामी तुम्हें आमार दंडधर स्वामी क्लेश भोग भाग्य जत भोग मोर हो तु एक मम निवेदन श्लोकी जो कीर्तन लिखाई कौन हम मोर देखी जहाँ दुख अच्छे सब मत मिलू कुंती देवी कहले विपद संता शस्त तत्र तत्र जगत गुरु भवतु दर्शन दत्सा अपुन भव दर्शन कुंती कौन जीवन दुख मिलनी सब दुख को से एवं पुणी जीवा समय जिते राज्य सब दिहला पांडव मान को दिगला कुंती कोठ विदा कृष्ण पचार कौन आ चाहू ना ना एम विपद सब आसी था किए माग भक्तर स्थित से तेणु राजा उपदेश निर्देश रही शुण मन स्थिर कर धर्म द्रोह कर रखीच सही मित्र कर बड़देव सूर्य वीर्ज तेज कथा शुणिले कौरवगण हईले आश्चर्य कहले काल की गति कला उल्लंघन
निम्न श्रेणी ये पादिका पादुका को देख 24 नंबर श्लोक निम्न श्रेणी ये पादुका को देख किबा करे वर्तमान राजमुकुट मस्तक करूचे आरोह कि पादर चपल पाद चपल आसिक मुकुट धारण कर राजा ता मस्तक आसिक बस चेष्टा कले आम टी कौन अर्घ करदेलु टे गाई दान करदेलु बोली मन मन गोटे पंडित हो गले मागिले कौन आपको फेरे दि राजा कृष्ण निर्देश रही गोटे मुझे प्रथम प्रथम ये श्रीमद भागवत प्रति मोर रुचि बढ़ेगा चाहे बहुत चेष्टा कली श्लोक प्रथम श्लोक रु आग छिटिगली जन्मादस्य जतो अन्योदितरतश्चार्थेषु अभिज्ञस्वराट् तेने ब्रह्मभूतादिवादि कवय पूयन्ति जत्सूरय तेजो बाणि मृदां तथा विनिमयो जत्र त्रिशङ्कु अमृषा धामना स्वीन सदा निरस्तकुवतुं सत्यं परं धीमहि बोधे 15 कि 18 दिन काल लागितो बोधे सुपर्णा जन्मदर जाने भाविली ई 18,000 श्लोक केतेबेले कोन बतकि किंतु स्वाभाषित भाव में जो भागवत पढ़ाक आरंभ कल जो जो श्लोक मतलब भल लगे मुझे चेष्टा कर पदक्षा ये सामग्रिक गोटे श्लोक अच्छे ये जो भगवान को अवमानना कर जो शब्द कही से श्लोक 37 अच्छे जस्या कृपंकजरजो अखिल लोकपाली मणि मौली उत्तमे भूत उपशित मुपाशितम तीर्थ तीर्थम ब्रह्मा भवो अहम अपि जस्य कलाह कलायाः श्री शो द्वेम चिरमस्य रूपाशतं क्व यदि कौचुति समर्थ समस्त तीर्थ स्थानर पवित्रतार उच्च श्रीकृष्ण पाद पद्म धूली सकल महान महान देवता द्वारा पूजित हुए सकल महां बांछतीमापति आत्मतम अपहते इटि लिखने कौन जस्याग्नि पंकज रज अखिल लोकपाल मौली अखिल लोकपाल ही मौली उत्तम उत्तमेहि भूतम उपस्त्रा तीर्थ तीर्थम से कहते कौन समस्त ग्रहर प्रधान विग्रह गण प्रधान विग्रह गण तांकर सेवारे युक्त रही सब ग्रहर प्रधान विग्रह गण तांकर सेवारे कहाकर भगवान कृष्ण युक्त रही श्रीकृष्ण पाद पद्म धूली से मुकुट में ग्रहण करने निमित्त से निज निजर परम भाग्यवान निजक परम भाग्यवान मन करते भगवान पाद धोई निज मस्तक लगे भारी इच्छा करते ब्रह्मा और शिव सदृश महान देवता गण एवं यहपर कि लक्ष्मीदेवी आगवान प्रणाम मुंबर चिन्मय अभिन्नतार अंश मान कृष्ण किए ये मूर्ख पुरुगण कौन जानवे कहते कौन ना पिंपुड़ी चढ़ले दीपरुखापुर से भाव चढ़ले स्वर्ग मूर्ख को मिले चून घर खंडे से भाव राजदुर्ग पिंपुड़ी जब दीपक चढ़ा पारक चढ़ी से मैंने लगे इंद्रा गोटे पादुका ये आसी कौन टीका टेका टीक करदेल अर्घ करदेल भाविले जे ये भाभी गोटे कौन गोटे ये बड़ लोक कथा को कंट्राक्टिक करिया भी स्वयं बलराम प्रभु कहते जस्याग्नि पंकज रज अखिल लोक पाले एवं एपरिक लक्ष्मी देवी एवं मुझे चिन्हय अवतार अभिन्नतार अंश मात्र आम्भे मान आम मान मस्तक जत्न सहित से धूली बहन कर तथापि श्रीकृष्ण राजकीय लक्षण व्यवहार निमित्त कि राजसिंहासन बसवाई उपयुक्त नुहति एभली अभद्र चीत व्यवहार करुच भगवान कृष्ण को किए जान तमे समस्त ग्रहर जो प्रधान विग्रह गण
ତାଙ୍କର ସେବାରେ ନିଯୁକ୍ତ ଅଛନ୍ତି ଏବଂ ତାଙ୍କର ପଦରଜ ନବା ପାଇଁ ବ୍ରହ୍ମା ଶିବ ଆଦି ଚେଷ୍ଟା କରୁଛନ୍ତି। ଯେତେବେଳେ ଏ ନୌକା ବିବାହ ପ୍ରସଙ୍ଗ ରହିଛି, ଯେତେବେଳେ ଭଗବାନ ଯାଉଛନ୍ତି ନୌକା ପାରି ହେଉଛନ୍ତି, ବିଷ୍ଣୁପଦୀ ବିଷ୍ଣୁପଦ ଇକାର ଭେଦ ଶବଦ ତରଣୀରେ ଗତାଗତ କହି ଉଚିତ ବିଶାରଦ ସେ ସାମନ୍ତ ଦାସରେ ନା ସେବିତ ରଘୁନାଥ କହିଲେ ବଢ଼ାଇ ଦେଲେ ମୟର ଭାବଗ୍ରାହୀ ରଘୁବୀର ପୟ ରେଖାହିତ କରି ବସନେ ପୋଛି ବ୍ରହ୍ମାରେ ଧୌତ ଯେ ପଦ ନୋହିଛି ଶିବେ ବିଷାଦ ନ ପାଇ ଚରଣାମୃତ ପାନ ହୋଇଛି। ବିଜ୍ଞାନ କୈବର୍ତ୍ତ ଧୋଇଲା ବିଶ୍ୱେ ପତିତ ପାବନ ନାମ ବହିଲା। ଇଏ ଆଜି ନୁହେଁ, କାଳ କାଳକୁ ଯେପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ମନୁଷ୍ୟ ସମାଜ ଥିବ ଇଏ ଏଇ ନାଉରିଆର ବୁଦ୍ଧିକୁ ପ୍ରଶଂସା କରୁଥିବ। ବଧିର ମୁହଁ ବୀର ବଧିର ମୁହଁ ବୀର ଶୁଣିଲିଣି ପଥରେ ପଥର ଅବଳା ବାଲି ପଡ଼ି ତୋ ଚରଣୁ ଆଶଙ୍କା ଉପୁଟି ଏଣୁ ନୌକା ନାୟିକା ହେଲେ ମିଳିବ ବେଳା ବୃଦ୍ଧି ହେବ ପୋଷେ କୁଟୁମ୍ବ ବସାଇ ନଦେବି ନାବ ନ ଧୋଇ ପାଦ। ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟ ରହିଲା କୋଉଠି ନା ପାଦଟା ମୁଁ କେମିତି ଧୋଇବି, ଇଏ ହେଉଛି ସେଠି ତାକୁ ଇଏ ବିଜ୍ଞାନୀ କହିବ, ତାକୁ ବିଜ୍ଞାନୀ କୁହାଗଲା, ଇଏ ଜଣେ ବୈଜ୍ଞାନିକ ଗୋଟେ ପ୍ଲାନ୍ କଲା। ମୁଁ ଶୁଣିଲିଣି ପଥର ଉପରେ ତମେ ଗୋଡ଼ ଧୋଇଦେଲ ଯେ ଗୋଟେ ସେ ନାରୀଟେ ସୁନ୍ଦର ନାରୀଟେ ହେଇଗଲା ଅହଲ୍ୟା ଉଦାହରଣରେ ସେ କଥା ଶୁଣିଛି ପ୍ରସଙ୍ଗ ବାବୁରେ ଇଏ ମୋର ଭାଇ ଚଳିବା ପଇସା କଥା, ୟାକୁ ମୁଁ ଚଲେଇଲେ ଲୋକ ପାରି ହେଲେ ମୁଁ ଦୁଇ ପଇସା ପାଏ, ଆଉ ଯଦି ତମ ଗୋଡ଼ଟା ଏଠି ବାଜିବ ମୋର ଅବସ୍ଥା ଯାହା ହବ, ଇଏ ଯଦି ନାରୀ ହେଇଗଲା ମୁଁ କରିବି କ'ଣ। ଇଏ ତାକୁ ବିଜ୍ଞାନୀ କୈବର୍ତ୍ତ ଥୋଇଲା ବୋଲି କୁହାଯାଇଛି। ତେଣୁ ଏଇଠି ସେମିତି ପ୍ରଭୁ ବଳରାମ ସେ କହୁଛନ୍ତି ନିଜେ ଲକ୍ଷ୍ମୀ ଦେବୀ ଏବଂ ମୁଁ ମଧ୍ୟ ତାଙ୍କର ଚିନ୍ମୟ ଅଭିନ୍ନତାର ଅଂଶ ମାତ୍ର, ମୁଁ ତାଙ୍କର ଅଂଶ ମାତ୍ର ବଳରାମ କହୁଛନ୍ତି। ସେ ବଡ଼ ଭାଇ, ବଡ଼ ଭାଇକୁ ଭଗବାନ ସବୁବେଳେ ସମ୍ମାନ ଦିଅନ୍ତି, କିନ୍ତୁ ଭଗବାନ ନିଜେ କ'ଣ କହୁଛନ୍ତି କୃଷ୍ଣ କିଏ ସେ ବୋଲି। ତେଣୁ ଏଇ ଯେଉଁ କୌରବମାନେ କହୁଛନ୍ତି ଯେ ଆମେ ତାର ଯୋଗ୍ୟ ନୁହେଁ, ଆମେ ସେଇ ବଂଶର ଯେଉଁ କୃଷ୍ଣ ବଂଶର ପ୍ରଦୀପ କୃଷ୍ଣଙ୍କ ବଂଶର ଆମେ, ଆଉ ଆମେ କହିଲୁ ଯେ ଛାଡ଼ିଦିଅ ଏଇଟା ଭୁଲ ହେଇଗଲା। ଏବଂ ତାପରେ ପରବର୍ତ୍ତୀ ପ୍ରଭୁ ବଳରାମଙ୍କର ଲୀଳା ଅଛି। ତେଣୁ ଏଇଥିରୁ ଆମକୁ ନିଷ୍କର୍ଷ ମିଳିଲା କ'ଣ ଯେ ଭଗବାନଙ୍କ ନିକଟରେ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଭାବରେ ସମର୍ପିତ ନହେଲେ ଆମର ବାଞ୍ଛା ପୂର୍ଣ୍ଣ ହେବ ନାହିଁ। ସର୍ବସ୍ୱ ତୁମାର ଚରଣେ ସମ୍ପିଆ ପଡ଼ିଛି ତୁମାର ଘରେ, ତୁମି ତ ଠାକୁର ତୁମାର କୁକୁର ଜାନିହା ଜାନିହ ବୋଲି ସର୍ବସ୍ୱ ତୁମାର ଚରଣେ ସମ୍ପିଆ ପଡ଼ିଛି ତୁମାର ଘରେ, ତୁମି ତ ଠାକୁର ତୁମାର କୁକୁର। ଆମେ କୁକୁରକୁ କେତେ ଧ୍ୟାନ ଦେଉଛେ, ତାର ଖାଉଛି ପିଉଛି ଶୋଉଛି ନା କ'ଣ କରୁଛି, ତେଣୁ ଭଗବାନଙ୍କ ସହିତ ଏବଂ ଭଗବାନଙ୍କର ଯେଉଁ ଭକ୍ତ, ଭଗବାନ ତ ନିଜେ କହୁଛନ୍ତି ମୋତେ ଭକ୍ତି କର ନକର ମୋ ଭକ୍ତକୁ ତୁ ଭକ୍ତି କର, ମୁଁ ତାକୁ ବେଶୀ ଭଲ ପାଏ, ମୋତେ ଯିଏ ବେଶୀ ଭଲ ପାଏ ମୁଁ ତାକୁ ବେଶୀ ଭଲ ପାଏ, ମୋର ଭକ୍ତକୁ ଯିଏ ଭଲ ପାଏ ମୁଁ ତାକୁ ଭଲ ପାଏ। ଭଗବାନଙ୍କ ଶୁଦ୍ଧ ଭକ୍ତ ଶିବପ୍ରଭୁ ମହାରାଜ ଯେଉଁ ଯେଉଁ ଆଚାର୍ଯ୍ୟମାନଙ୍କୁ ଦେଖୁଛନ୍ତି, ଯେଉଁମାନେ ଦିନ ରାତି ଚବିଶ ଘଣ୍ଟା କେବଳ ଭଗବାନଙ୍କ ଚିନ୍ତା ହିଁ କରୁଛନ୍ତି। ତେଣୁ ଆମକୁ ବଡ଼ ସହଜ ଉପାୟ ହେଇଯାଇଛି ଇସ୍କନ ଆସିକିରି, ଆମେ ଯଦି କେବଳ ଏଠି ସବୁ ଆସ୍ଥାକୁ ଥୁଆ ହେଇଛି, ଏଠି କିଛି ଖୋଜିବାର କିଛି ନାହିଁ, ସବୁ ଜିନିଷ ପ୍ରି ପ୍ରିପେୟାର। ଏଠି କରିବା ଦିନ ଯିଏ ମନ୍ଦିର ଯିଏ ତିଆରି କରିଥିଲେ ତାଙ୍କୁ ପଚାରିବେ, ଯେଉଁମାନେ ସବୁ ଅଛନ୍ତି ଅନେକ ବ୍ୟକ୍ତି ବିଶେଷ ଦିଗରୁ ଶୁଣିଛି କେତେ କଷ୍ଟ କରିକି ମନ୍ଦିର ତିଆରି କରିଛନ୍ତି, ଆଜିର ସୌଭାଗ୍ୟ ଆମେ ଆସିକି ବସ କରି କଥା କହିଦେଉଛୁ, କ'ଣ ଦୀପଦ କ'ଣ ପଣ୍ଡିତ ଭଳିଆ ଭାଷଣ ମାରିଦେଉଛୁ କିନ୍ତୁ କିଛି ଜାଣିନି। ଶାସ୍ତ୍ର କେଉଁଠି ଆମେ କେଉଁଠି, ଶାସ୍ତ୍ର ସହିତ ଆମର ସମ୍ପର୍କିତ ନାହିଁ। ତେବେ ଏଥିପାଇଁ ବେଶୀ ହତୋତ୍ସାହ ବି ହେବା ଉଚିତ ନୁହେଁ, ବାରମ୍ବାର ଚେଷ୍ଟା କରିବା ଉଚିତ, ଦିନ ରାତି ଚବିଶ ଘଣ୍ଟାକୁ ଅଳ୍ପ ସମୟ ବିଶ୍ରାମ ନେଇକି ଭଗବାନଙ୍କ କଥାରେ କେତେ ଲାଗିପାରିବା ସେଇଟା ଭଲ, କିନ୍ତୁ ଆମେ ଅଧା ମାୟାରେ ଆକୃଷ୍ଟ ହେଉଛେ, ଜାଣୁଛେ କୀର୍ତ୍ତନ କରୁଛେ କୀର୍ତ୍ତନ ଅନୁସାରେ କାମ କରୁନି,
ସେଇଟା ହେଉଛି ଆମର ଦୁଃଖ। କାରଣ ଏଇ ଯେଉଁ ଦଳେ ପକ୍ଷୀ ଉଡ଼ି ଯାଉଥିଲେ, କଥା ଅଛି ପ୍ରସଙ୍ଗ, ଦଳେ ପକ୍ଷୀ ଉଡ଼ି ଯାଉଥିଲେ, ଜଣେ ସାଧୁ ଜାଣିଲେ ଯେ ବାଟରେ ଗୋଟେ ଜାଲ ବିଛା ହେଇଛି, ଏଇ ପକ୍ଷୀମାନଙ୍କୁ ଡାକିଲେଣି ଶୁଣ ଶୁଣ, ଆଗରେ ଜାଲ ବିଛା ହେଇଛି, କୁଆଡ଼େ ଯାଉଛ କୁଆଡ଼େ, ନା ଆମେ ଖାଇବାକୁ ଯାଉଛୁ, ନା ସେଠି ସବୁ ସେ ଚାଉଳ ପକେଇଛି, ତମେ ଯଦି ସେ ଜାଲରେ ବସି ପଡ଼ିବ ନା ଜାଲରେ ପଡ଼ିଯିବ, ସବୁ ନେଇଯିବ ନା। ହଁ ହଁ ନାଇଁ ନାଇଁ ଏଇଟା ଦୁଇ ତିନି ଥର କହ, ପାଟିରେ କହିଦିଅ, ଆଗରେ ଜାଲ ବିଛା ହେଇଛି, ଚାଉଳ ପଡ଼ିଛି, ଆମେ ସେଇଠି ବସିବୁ ନାହିଁ, ଏଇଟା କହିଦିଅ କହିଦିଅ। ଯେମିତି କହିଲେ ସାଧୁ ଇଏ ସବୁ ସେମିତି କହିଲେ, ସେମିତି କହି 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 ଉଡ଼ି ଉଡ଼ି ଯାଇକି ଜାଲରେ ବସିଲେ, ଚାଉଳ ଖାଇଲେ, ଗୀତ ବୋଲା ଚାଲିଛି, ଥାଳିରେ ନେଇକି ସେ ପୁରିଲାଣି, ଗୋଟା ଗୋଟାକ ରୁମିଲାଣି ପ୍ୟାନ୍ରେ ପକେଇବ ବୋଲି ଗୀତ ବୋଲୁଛି। ଆମର ବ୍ୟବସ୍ଥା ବି ସେଇ ପକ୍ଷୀମାନଙ୍କ ଭଳି କୀର୍ତ୍ତନ କରୁଛେ, କ'ଣ ଆମର ଜୀବନ ସଦା କାମର ତ ନାହିଁ କ ପୁଣ୍ୟରେ ପରେ ଉଦ୍ବେଗ ଦିଆଛି ଯେ କତ ଦିଆଛି ଜୀବେ ରେ କ୍ଲେଶ ନିଜ ସୁଖ ଲାଗି ପାପେ ନାହିଁ ଡରି ଦୟାହୀନ ସ୍ୱାର୍ଥ ପର ପର ସୁଖେ ଦୁଃଖୀ ସଦା ମିଥ୍ୟା ଭାସି ପର ସୁଖ ଦୁଃଖ କର। ଆମ ଭିତରେ ଏସବୁ ଜିନିଷ ଅଛି, ଆମର ଜୀବନ ସଦା କାମରତ ନାହିଁ ତ ପୁଣ୍ୟରେ ବେଶ, ପୁଣ୍ୟ ଶବ୍ଦ ଆମଟେ କିଛି ନାହିଁ, ପୁରା ସ୍ୱାର୍ଥକର ଆସିଲେ ସବୁ ଜିନିଷ ରେଡ଼ି, ଭଗବାନଙ୍କ ପୂଜା ହେଇଛି, ସବୁ ହେଉଛି, ଖାଲି ଆମକୁ ପାଦୁକା ନେବାର ଅଛି, ଏଠି ପ୍ରସାଦ ପାଇଦେବାର ଅଛି, ଏଠି ମଣ୍ଡା ଦୁଇଟା କାକରା ଦୁଇଟା କିଣିକି ଘରକୁ ଯିବାର ଅଛି, ଏତିକି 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 ଚାଲିଛି, କିନ୍ତୁ କୀର୍ତ୍ତନ କରାହଉଛି, କୀର୍ତ୍ତନ କରାହଉଛି। ଏଇସବୁ ହୃଦୟଙ୍ଗମ ନହେଲା ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଭାବ ଆସିବ, ଆଖିରେ ଯେପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ରୋଦକ ଆସିନି, ଯେପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ହୃଦୟଙ୍ଗମ ହେଇନି, ବୈଷ୍ଣବଙ୍କ ଚରଣରେ ଆମର ମଥାନତ ଆମେ କରିନେ, ସ୍ୱଭାବସିଦ୍ଧ ଭାବରେ ନମ୍ର ନ ହେଇଛେ, ସେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ହବନି। ଅଶେଷ କାମନା କ୍ରୋଧୀ ଦମ୍ଭ ପରାୟଣ ମଦମତ ସଦା ବିଷୟ ମୋହିତ ହିଂସା ଗର୍ବ ବିଭୂଷଣ। ଆମ ଭିତରେ ଏସବୁ କ୍ୱାଲିଟି ଅଛି, ଅଶେଷ କାମନା ହୃଦି ମାଝେ ମୋର, ଯାହା ତ ହେଲା କୃଷ୍ଣ ଜପ କଲ କୀର୍ତ୍ତନ ହେଲା ପ୍ରସାଦ ପାଇଲେ ଠିକ ଅଛି। ଆମର ଯେଉଁ ଜାଗା କଥା ଆମେ କଥା ହଉଥିଲେ, ସେ ଜାଗାଟା କିଣିକି ହଉ କି ନା ନାଇଁ କ'ଣ ମୁଣ୍ଡରେ ଅଛି ଜାଗାଟା ପକେଇଦେବା ଭୁବନେଶ୍ୱରରେ। ଅଶେଷ କାମନା ହୃଦି ମାଝେ ମୋର କ୍ରୋଧି ଦମ୍ଭ ପରାୟଣ, ମୋତେ ସେମିତି କହିବେନି, ବ୍ୟାଙ୍କ ବାଲାନ୍ସ ମୋର ଅଛି, ଏଠି ଗୋଟେ ମୋର ଏଷ୍ଟାବ୍ଲିଶମେଣ୍ଟ ହେଇଗଲାଣି, ଏଗୁଡ଼ା ସବୁ ଭିତରେ ଅଛି, ଆକୁ ନିକାଳିକି ବାହାର କରିବା ଏତେ ସହଜ ନୁହଁ। ଏଟିଏମ୍ କାଉଣ୍ଟରେ ଚାଲିଥିଲା ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ସବୁ ଠିକ ଅଛି, ପଇସା ଆସିଲା ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ସବୁ ଠିକ ଅଛି, କାଲି ପଇସା ସରିଗଲେ ଜଣାପଡ଼ିବ ଓରିଜିନାଲ ଭକ୍ତ କି ନାହିଁ। ଭଗବାନଙ୍କର ତ ଆଶୀର୍ବାଦ ହେଉଛି ସେୟା, ଭଗବାନ ପୁରା ଧନ ମାନ ସମ୍ମାନ ସବୁ ନେଇଯିବେ ଯଦି ପ୍ରକୃତରେ ଭକ୍ତ ହେଇଥିବ। ଆଉ ଯଦି ତମର ସହଜ ବୀର୍ଯ୍ୟ ବଢ଼ୁଛି, ତମେ ବେଶୀ ବେଶୀ ଉନ୍ନତି କରୁଛ, ମୋର ବଢ଼ିଆ ହେଉଛି ବୋଲି ଚିନ୍ତା କରୁଛ, ଭକ୍ତି ଦିଗରୁ କମୁଛି, ଆଉ ଏଗୁଡ଼ା ଯେଉଁ ବଢ଼ୁଛି ଆଟାଚମେଣ୍ଟ, ଆପଣ ଦେଖିନାହାନ୍ତି ପିଲାଟା କାନ୍ଦିରେ କ'ଣ କରୁଛନ୍ତି ବାପମା, ଛୋଟ ପିଲାଟା କାନ୍ଦୁଛି କ'ଣ କରୁଛି ବାପା, କ'ଣ କରୁଛି ଗୋଟେ କାଠ ଚୁଆଇଟାକୁ ପିନ୍ଧୁଛନ୍ତି, ରଙ୍ଗିଲା ହେଇଛି କାଲି, ସିଏ ଖାଲି ଏଇଟାକୁ କାମୁଡ଼ିକି ଖାଲି ଏକଡ଼ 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 ଚଲେଇଛି ଚୁଆଇଟା, ଏଠାରେ କ'ଣ ରସ ବାହାରୁଛି, ଛୁଆ କିଛି ବୁଝିପାରୁନି, ଛୁଆ ଚୁଆଇକି ଚୁଚିମାରେ ରସ, ବାପା ତାର କାମ କରୁଛି, ମା ତାର କାମ କରୁଛି, ଭଗବାନ ଦେଖିଲେ ଇଏ କ'ଣ କହୁଛି, କ'ଣ କହୁଛି ସୁନ୍ଦର ସ୍ତ୍ରୀ ଦରକାର ନା, ନାତ ଖାଇବାର ମୋତେ ପଚାରି ନା, କାରଣ ତୁ ତୋର କହିଲୁ ସୁନ୍ଦର ସ୍ତ୍ରୀ ନେଲୁ ପାସ କରିଲୁ ମାଟିକି କର, ଆଉ ତାପରେ ପୁଣି ଆୟୁର୍ବେଦକୁ ଆଉ ଥରେ ଆସିବୁ କ'ଣ, ତେଣୁ ଆମେ ଗୋଟିଏ ଗୋଟିଏ ଅଶେଷ କାମନା ହୃଦି ମାଝେ ମୋର କ୍ରୋଧି ଦମ୍ଭ ପରାୟଣ ମଦବତ୍ତ ସଦା ବିଷୟ ମୋହିତ ହିଂସା ଏହେନ ଦୁର୍ଜନ ସଜ୍ଜନ ବର୍ଜିତ ଅପରାଧୀ ନିରନ୍ତର ଶୁଭ କାର୍ଯ୍ୟ ଶୂନ୍ୟ ସଦାନର୍ଥମନା ନାନା ଦୁଃଖୀ ଜଗତ। ତେଣୁ ଆମର କ'ଣ ହେଇଛି, ସଜ୍ଜନ ଲୋକ ସାଙ୍ଗରେ ବସିବାରେ ଏମିତି ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟ ନାହିଁ, ଇସବୁ ଯିବୁ କ'ଣ ହୁଏ, ସେ ଘର ଛଡ଼ା ଲୋକ ଗୁଡ଼େ ସବୁ
बापा नाही मां नाही चार छुड़ा जायची बहिणी मेरा काय बस मिळे सज्जन आमे सज्जन दुर्जन भितरे फरक देखि पाबनी किए सज्जन किए दुर्जन दोज हु आर डेडिकेटेड देयर लाइफ फॉर द सेक ऑफ कृष्णा भगवान के भी दिन रात 24 घंटा रहिछे कि तांके विषय जो मंतव्य दोचे भावी चिंतित के बात करता से साधु आमे साधारण जीव को भी निंदा करबा उचित न साधारण ए कुकुर माकड़ जे भी हो आउ जो माने भगवान को पे सेवा करछु दिन रात भगवान को ता भावछु तांकर निंदा करबा तो यार अपला पाप करले तो किछि किछि पुण्य करले कटि जीवो किंतु पापर फल स्वतंत्र पुण्यर फल स्वतंत्र किंतु अपराध सहजे मरिबनि तेणु भगवान को जो आप दर्शन होनी जप कले कि कम होम भितर भक्ति भाव जाग्रत होनी कारण आम प्रतिदिन अपराध होप तो हूँ अपराध भी होती आम को काटापी गोटे मात्र पंथा हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे तेरे ये करने कौन है गोटे लक्ष्य रखा पड़ो जो तुम मुंडे रहा जे मुई भुवनेश्वर रे आउ किछि दिन रहिबि ताले मोर बैंक बैलेंस को बढ़िया चेष्टा करूछि एवं जदि मो मुंडे रे रहिबो जे मेरे अंत काल रे केबिति भगवान को स्मृति हो ए गोटे कथा रहिले आमके नाम प्रति रुचि बढ़िबो जे भगवान को केबिति मै संसार जीवा बेले भगवान को स्मृति हो ए गोटे कथा लक्ष्य रहबा दरकार जेंति गोटे लोक भुवनेश्वर रे सब दिन रहिया पई तार किछि रोजगार दरकार तापे किछि फाइनेंस दरकार बोली से चिंता करूछि जदि व्यक्ति विशेष सबुदिन चिंता करे जहाँ तो हूँ हूँ प्रभु हे कृष्ण केमी मैं संसार जीवा बेले तुम नाम स्मरण हो यही कथा जब मुंडे आसी जा तेज आम को कह दरकार पड़े जप कर राजा को से लिखिले कृष्ण त्वरीय पदपंकज पिंजलांति अग्वी मम बसतु मानस राज प्राण प्रयाण समय एक पवात पित्वी कंठावरदो निबदो स्मरण रूपस्ते जीव को प्रार्थना करछते मन को प्रार्थना करछते समस्त के प्रार्थना करछते ये समस्त टिके मते भगवान को निकट आके टाणिया को चेष्टा कर इदम शरीरम परिणाम पेशलम पतत्यवस्य सतसंधि जर्जरम किम औषधम पृच्छते गुण गुणमते निरामय कृष्ण रसायनंति जो जो बाबाजी मैंने अच्छा तक पचारे देह बाहर से कौन कर सबुदिन पांच टीका दौर दिन से कौन कर भगवान का डाकुचे औषधना ये अच्छी भगवान को जप है भगवान को दर्शन है भगवान का प्रसाद पाई सहजे रोग धरव ना खाई धरू मैंने किसी कौटे कौटे व्यतिक्रम हो राजा को से एकदम शरीरम परिणाम पेश पतत्य वर्ष सतसंधि जर्जन गोटे कफ बात भीतर बैग गोटे एको जोड़ खोली दे पाच के रक्त बाहर ता भितर पूज निष्ठा पुत्र सब थड़ा या भितर सेटिंग एक अच्छे आम मन भावे आम के सुंदर चित्र प्रतिमा प्राय दिशु सुंदर छिरी भितर देख कि नार खार चर्म बेढ़ी सीना चौरासी की चित्त तु दिय नीलग्रीवास तो सब कथा निष्कर्ष से ही महामंत्र हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे जय श्री ग्रंथराज श्रीमद भागवत की जय जगदीश प्रभुपाद की।